गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम क्या करेंगे? आज हम इस वर्कशीट में सेकंड क्वेश्चन करेंगे। क्या करेंगे? सेकंड क्वेश्चन करेंगे। तो इसमें क्या करना है? आइडेंटिफाई द फॉलोइंग पिक्चर एंड राइट देयर नेम। क्या करने हैं? इनके नेम राइट करने हैं। क्या करने हैं? इनके नेम राइट करने हैं। तो ये क्या है? क्या है ये? जग। क्या है? जग। तो यहाँ पे क्या करेंगे? इसका नेम राइट करेंगे। जग। ये क्या है? निब। क्या है? निब। तो ये वर्ड किसका है? कौन से साउंड का है? यू का। और ये आई का। ये क्या है? डॉग। क्या है? डॉग। ये क्या है? कार। ये क्या है? बन। ये क्या है? क्या है ये? पिग। क्या है? पिग। ये क्या है? क्या है ये? नेट। क्या है? नेट। और ये क्या है? कोट। ये क्या है? टब। क्या है? टब। तो इसमें हमें क्या करना है? इसमें जो पिक्चर दी हुई है उसके क्या करने हैं? नेम राइट करने हैं। क्या करने हैं? नेम राइट करने हैं। तो ये क्या है? जग। ये निब। ये डॉग। ये कार। ये बन। ये पिग। ये नेट। कोट। टब। तो इनके आपको भी क्या करने हैं? आपको भी इनमें इनके नेम राइट करने हैं। क्या करने हैं? नेम राइट करने हैं। ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कर्सल द ओड वन आउट एंड राइट इन द बॉक्स। क्या करना है? जो ओड वर्ड है उसमें क्या करना है? कर्सल करना है और इसमें राइट करना है। तो इसमें ओड वर्ड कौन सा है? टेन। क्या है? टेन। इसमें क्या है? लोग। इसमें क्या है? ओड वर्ड पेन। क्या है? पेन। इसमें क्या है? ओड वर्ड टेप। क्या है? टेप। इसमें क्या है? ओड वर्ड क्या है? बॉल। क्या है? बॉल। तो इस पे साथ में हमको क्या करने हैं? कर्सल करने हैं। क्या करने हैं? कर्सल करने और इनमें राइट करने हैं। तो आपको भी क्या करना है? फर्स्ट क्वेश्चन में इनके नेम राइट करने हैं। क्या करने हैं? इन पिक्चर के नेम राइट करने हैं। और सेकंड क्वेश्चन में क्या करना है? आपको जो ओड वर्ड है उसमें क्या करना है? कर्सल करना है। और यहाँ इस बॉक्स में इनको राइट करना है। ओके। तो जिन बच्चों के पास बुक है उनको ये वर्क अपनी बुक के अंदर अच्छे से करना है। और जिन बच्चों के पास बुक नहीं है उनको क्या करना है? ये वर्क अपनी नोटबुक में करना है। किस में करना है ये वर्क? अपनी नोटबुक में करना है। ओके।
ओके बच्चों, तो आज आपको क्या करना है, इसको और इसको अपनी बुक या नोटबुक में अच्छे से वर्क करना है। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ओके, थैंक यू बच्चों।